जय जय सीताराम। पवन पुत्र हनुमान जी की जय। उमापति महादेव जी की जय। जय समस्त देवी देवताओं की जय। श्री रामायण जी की जय। जय सीताराम। भूप मनोरथ सुभंग बनु रामा। सुख शुभ अंग समाजु सिया रामा। बेलनि जिमि चारण सहित रामा। बचनु भयंकर बनु सिया रामा। राजा का मनोरथ सुंदर वन है। सुख सुंदर पक्षियों का समुदाय है। उस पर बिल्ली की तरह कैकई अपना वचन रूप भयंकर बाज छोड़ना चाहती है। सुनो प्राण प्रिय बाबत जी का। देहूं एक बर बर तई टीका। मांगो दूसर बर कर जोरी। पूरब नाथ मनोरथ मोरी। वो बोली, हे प्राण प्यारे, सुनिए, मेरे मन को भाने वाला एक वर तो दीजिए भरतपुर तिलक। और हे नाथ, दूसरा वर भी मैं हाथ जोड़कर मांगती हूँ। मेरा मनोरथ पूजा कीजिए। तापस बेश बेशिनी उदासी। 14 वर्ष राम बनवासी। सुनि मृदु बचन भूप ही शोकु। शशि कर छुअर्द विकल जिमि कोकु। तपस्वियों के बीच में विशेष उदासीन भाव से राम 14 वर्ष तक वन में निवास करें। कैकई के कोमल वचन सुनकर राजा के हृदय में ऐसा शोक हुआ जैसे चंद्रमा की किरणों के स्पर्श से चकवा विकल हो जाता है। गयो सक मई नहीं कहु कहिया। जनु साच बने जपेटे लाबा। बेबेरन भयो निकट नर पालो। दामिनी हर्ष मनो तरु तालु। राजा सहम गए, उसने कुछ कहते न बना। मानो बाज वन में बटने पर जपता हो। राजा का रंग बिल्कुल उड़ गया, मानो तड़ांग के पेड़ को बिजली ने मारा हो। माथे हाथ मुंदर दो लोचन। जनु धरि सोचू लाग जनु सोचन। मोर मनोरथ सुर तल फूला। फरत किरण जिमि अतयो सर मूला। माथे पर हाथ रखकर दोनों नेत्र बंद करके राजा ऐसे सोच करने लगे मानो साक्षात सोची शरीर धारण सोच कर रहा हो। वे सोचते हैं, हाय, मेरा मनोरथ रूपी कल्प वृक्ष फूल चुका था, परंतु फलते समय कैकई ने हथनी की तरह उसे जड़ समेत उखाड़ कर नष्ट कर डाला। अब तो जारे कीन कैकई। दीन अचल विपत्ति के नई। कैकई ने अयोध्या को उजाड़ कर दिया और विपत्ति की अचल नींव डाल दी। कब ने अब सर का भयो रामा। गयो नारी विश्वास सिया रामा। जोग सिद्ध फल समय जिमि रामा। जीत अविद्या नाश सिया रामा। किस अवसर पर क्या होगा, स्त्री का विश्वास करके मैं वैसा ही मारा गया जैसे योग की सिद्धि रूपी फल मिलने के समय योगी को अविद्या नष्ट कर देती है। यही विधि राव मन ही मन झांका। देख कुभाति कुमित मन माखा। बर तुकी राव पूत न होहि। अनव मोल विशेष की मोहि। इस प्रकार राजा मन ही मन जी कर रहे हैं। राजा के ऐसा बुरा हाल देखकर दुर्बुद्धि कैकई मन में बुरी तरह क्रोधित हुई और बोली, क्या भरत आपके पुत्र नहीं है? क्या मुझे आप दाम देकर खरीद लाए हैं? जो सुन सरो असलाग तुम्हारे। कहा न बोलू बचनु सवारे। देहु उत्तर अनो करो कि नाही। सत्य संद तुम रघुकुल माही। जो मेरा वचन सुनते ही आपको बाण से लगा, तो आप सोच समझकर बात क्यों नहीं कहते? उत्तर दीजिए, हाँ कीजिए, नहीं तो नहीं कर दीजिए। आप रघुवंश में सत्य प्रतिज्ञा वाले हैं। देने कहूँ अब जनि बर देहूँ। तुम सत्य यज्ञ आप जसु लेहूँ। सत्य सराही कहो बरु देना। जानो ले ही मांगी चबेना। अपनी बहुत देने वाले कहा था, आप भले ही ना दीजिए, सत्य को छोड़ दीजिए और जगत में अपयश लीजिए। सत्य की बड़ी सराहना करके वर देने को कहा था, समझा था कि यह चबेना ही मांग लेगी। सिबीर जिच्च बोली जो कछु भाषा।
जनु तनु तजो बचन पगु राखा, अति कटु बचन कहत कैकई, मनु लोन परे जरे पर देई। राजा शिबी, दधीची और बलि ने जो कुछ कहा, शरीर और सत्य धन त्याग कर भी उन्होंने अपने वचनों की प्रतिज्ञा को निभाया। कैकई बहुत ही कड़वे वचन कह रही है, मानो जले पर नमक छिड़क रही हो। धैर्य में धुरंधर धीर धरि रामा, नयन उगारे राय सिया रामा, सिर धुनि लीन ओ सास असि रामा, मारे सी मोहि कोठाय सिया रामा। धर्म की धुरी को धारण करने वाले राजा दशरथ ने धीरज धरकर नेत्र खोले और सिर धुनकर तथा लंबी सांसें लेकर इस प्रकार कहा कि इसने मुझे बड़े कुठार मारा। आंगे दीख जरत रस भारी, मनो रोष तरावयो घारी, मोट को बुद्धि दार निठुराई, धरी को बरीसान बनाई। प्रचंड क्रोध से जलती हुई कैकेयी सामने इस प्रकार दिखाई पड़ी, मानो क्रोध रूपी तलवार नंगी खड़ी हो। कुबुद्धि उस तलवार की मूठ है, निठुरता धार है, और वह कुबरी रूपी सान पर धरकर तेज की हुई है। लखी मही पे कराले कठोरा, सत्य की जीवन ले है मोरा, बोले राव कटने करी छाती, बानी सभी नयता सुसुहाती। राजा ने देखा कि यह बड़ी ही भयानक और कठोर है, और सोचा क्या सत्य ही यह मेरा जीवन लेगी। राजा अपनी छाती कड़ी करके बहुत ही नम्रता के साथ प्रिय लगने वाली वाणी बोले, प्रिया बचन अस काहे को भाती, वीर प्रीति प्रीति करई हाथी, मोरे भई तु राम दुइया की, सत्य कहो करि शंकर साखी। हे प्रिय, हे भीरु, विश्वास और प्रेम को नष्ट करके ऐसी बुरी तरह के वचन कैसे कह रही हो। मेरे तो भरत और रामचंद्र दो आंखें हैं, यह मैं शंकर जी की साक्षी देकर सत्य कहता हूँ। अब सिद्धु तो मैं पटाई प्राताए, बेग सुनत दो भ्राता, सो दिन सो दिशा बहु सजु सजाई, देहु भरत कहो राजू बजाई। मैं अवश्य सवेरे दूत भेजूंगा, दोनों भाई सुनते ही तुरंत आ जाएंगे। अच्छा जन्म सुधवार कर सब तैयारी करके डंका बजा कर मैं भरत को राज्य दे दूंगा। लोगो न राम राजू कर रामा, बहुत भरत पर प्रीति सिया रामा, मैं बड़ छोट बेचारे जिया रामा, करत रायो न निधि सिया रामा। राम को राज्य का लोभ नहीं है और भरत पर उनका बड़ा ही प्रेम है। मैं ही अपने मन में बड़ा छोटे का विचार करके राजनीति का पालन कर रहा था। राम शपथ सत्य काहु सुभाव, राम मातु कछु काहु न काहु, मैं सब कीन मोह बिन पूछे, ते पर मनोरथ छूछे। राम की 100 बार सौगंध खाकर मैं स्वभाव से ही कहता हूँ कि राम की माता मुझे कभी कुछ नहीं कहा। अवश्य मैंने तुमसे बिना ही पूछे सब किया, इसी से मेरा मनोरथ खाली गया। जैसे परिहारो अब मंगल साजु, कहो दिन भरत जुब राजू, यही बात मुझे दुख लागा, बर दूसर असमंजस मांगा। अब क्रोध छोड़ दे और मंगल साज सजा, कुछ ही दिन बाद भरत युवराज हो जाएंगे। एक ही बात का मुझे दुख लगा कि तूने दूसरा वरदान बड़ी अर्चना का मांगा। दऊ हृदय जरत तही साचा, से परिहस सपने साचा, काहो निज रोषु रामु अपराधु, सब को कहे राम सुटि साधु। उसकी आंख से अभी भी मेरा हृदय जल रहा है। यह दिल लगी में क्रोध में अथवा सचमुच ही सच्चा है। क्रोध को त्याग कर राम का अपराध तो बता। अब सब कोई तो कहते हैं कि राम बड़े ही साधु हैं। ताऊ सराखी काऊ सने हूँ, अब सुनी मोहि भयो संदेहु, जासु स्वभाव आर्य अनुकूला, सुखिमि करई मातु प्रतिकूला। तू स्वयं ही श्री रामचंद्र जी की सराहना करती और उन पर स्नेह किया करती थी। अब यह सुनकर मुझे संदेह हो गया है कि जिसका स्वभाव शत्रु को भी अनुकूल है, वह माता के प्रतिकूल आचरण क्यों कर सकेगा। प्रिया शीस परे रामा, मांगु विचारी बेगो कुशिया रामा, जय ही देखो अब नैन बरी रामा, भरत राजी अभिषेक कुशिया रामा।
हे प्रिय, हंसी और क्रोध छोड़ दे और विवेक विचार कर वर मांग, जिससे अब मैं नेत्र भर कर भरत का राज्याभिषेक देख सकूं। सियावर रामचंद्र जी की जय, परम पुत्र हनुमान जी की जय, उमापति महादेव जी की जय, जय समस्त देवी देवताओं की जय, श्री रामायण जी की जय, जय सीताराम।